بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، فأستعيذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزیز طلباء کرام، امید کرتا ہوں احباب خیر سے ہوں گے. انشاءاللہ آج ہم تفسیر جلالین کے درس نمبر 147 میں سپارہ نمبر 18 سے سورہ مومنون کی منتخب کردہ آیات 26 اور 27 کو پڑھنے کی سعادت حاصل کریں گے، جن میں حسب سابق کلام باری تعالیٰ و کلام مفسر کا ترجمہ ہوگا، ربط و تعلق آیات کو ذکر کیا جائے گا، کلام مفسر کی تشریح و توضیح کرتے ہوئے دیگر مفسرین کرام کے اقوال ذیشان کو پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں گے. تو آئیے طلباء کرام، بلا تاخیر بڑھتے ہیں اپنے آج کے درس کی طرف. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، قال رب انصرنی بما کذبون. آئیے طلباء کرام، سب سے پہلے ان آیات مقدسہ کا ماقبل آیات کے ساتھ ربط اور تعلق جان لیتے ہیں. تو علماء و مفسرین کرام ان آیات مقدسہ کا ماقبل آیات کے ساتھ پہلا ربط اور تعلق کچھ یوں بیان کرتے ہیں کہ پچھلی آیت میں قوم نوح کے کافر سرداروں کے کفری یا انکاری کلمات اور گستاخی کرنے کا ذکر ہوا، اب ان آیات میں نوح علیہ السلام کی ان دعاؤں کا ذکر فرمایا جا رہا ہے جو انہوں نے رب تعالیٰ کی بارگاہ میں قوم کے ایمان سے مایوس ہو کر عرض کی تھی. دوسرا تعلق ان آیات مقدسہ کا ماقبل آیات کے ساتھ کچھ یوں ذکر کرتے ہیں کہ پچھلی آیات میں نوح علیہ السلام کی دعوت اور کفار کے قبول نہ کرنے کا ذکر ہوا، اب ان آیات میں نوح علیہ السلام کی دعا اور اللہ کے قبول فرما لینے کا ذکر ہو رہا ہے. تیسرا تعلق ان آیات مقدسہ کا ماقبل آیات کے ساتھ کچھ یوں ذکر کرتے ہیں کہ پچھلی آیات میں اللہ تعالیٰ کی صناعی کاریگری کے قدرت کمال کا ذکر فرمایا گیا، اب ان آیات میں اللہ کے نبی کی صناعت و حرفت اور قوت اعجاز کا ذکر فرمایا جا رہا ہے کہ حضرت نوح نے رب تعالیٰ کے پڑھانے سکھانے سے ایسی عظیم بے مثل معجزانہ کشتی بنائی جو اب تک کوئی نہ بنا سکا. اس طرح جواب دیا جا رہا ہے ان بے ادبوں گستاخوں کو جو انبیاء کو اپنے جیسا کمزور اور بے اختیار سمجھتے ہیں کہ جب نبی علیہ السلام کی صناعت بے مثل ہے تو وہ خود کیسی شان کے بے مثل و بے مثال ہوں گے. آئیے طلباء کرام، ربط و تعلق آیات کے بعد بڑھتے ہیں آج کے درس کے ترجمہ کی طرف. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، قال رب انصرنی بما کذبون. یہاں سے حضرت نوح علیہ السلام نے جو دعا کی رب تعالیٰ سے اپنی قوم پر جب غصہ ہوئے اور وہ ایمان نہیں لا رہے تھے، تو آپ نے ان سے تنگ آ کر رب تعالیٰ سے دعا کی، اس دعا کا ذکر فرما رہے ہیں. قال رب انصرنی بما کذبون. نوح علیہ السلام نے دعا کی، اے میرے پروردگار، میری مدد کیجئے ان کے مقابلہ میں ان کو ہلاک کر کے. کیوں؟ بما کذبون، کیونکہ انہوں نے میری تکذیب کر دی ہے، اس وجہ سے آپ انہیں ہلاک کیجئے اور میری مدد کیجئے. قال تعالی مجیبا دعاہ. رب تعالی نے حضرت نوح کی دعا کو قبول فرماتے ہوئے فرمایا، فاوحینا، پس ہم نے نوح علیہ السلام کو حکم بھیجا، وحی کی، ان اصنع الفلک السفینۃ باعیننا، اصنع الفلک، کشتی بنائیے، بآعیننا، ہماری نگرانی میں اور حفاظت میں، ووحینا امرنا فاذا جاء امرنا باهلاکهم وفار التنور، اور پھر جب ان کی ہلاکت کے حوالے سے ہمارا حکم آ جائے، وفار التنور، اور نان کے تندور سے
उबलता हुआ पानी निकलना शुरू हो जाए। ये अलामत थी नूह अलैहि सलातु व सलाम के लिए कि कश्ती पर सवार होना है उस वक़्त जब नान के तंदूर से पानी निकलना शुरू हो जाए। फसलुक फीहा अय उदखुल फिस्सफीना, बस सवार हो जाइए इसमें यानी इस कश्ती में सफीना में। मिन कुल ज़ौजैन, हर एक किस्म में से नर और मादा का जोड़ा, यानी हर नौ में से दो दो मुजक्कर और मोहनस रख लेना। और इस नईन के हवाले से बता रहे हैं कि ये फसलुक का मफ़ऊल भी वाक़ हो रहा है, और मिन कुल्लिन जो है ये उस लुक के मुतअल्लिक है। और वाक़िया में इस तरह मज़कूर है कि अल्लाह ताला ने नूह अलैहिस्सलाम के लिए दरिंदों और परिंदों वगैरह को जमा फरमा दिया, तो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम हर नौ में अपने दोनों हाथ डालते थे, तो आपका दाहिना हाथ नर पर और बाहिना हाथ मादा पर पड़ता था, तो आप इनको कश्ती में सवार कर देते थे। वफ़ी किराअत कुल बित्तनवीन, और एक किराअत में ये जो कुल लिन है ये तनवीन के साथ है, और इस सूरत में ये ज़ौजैन का मफ़ऊल होगा और इस नईन इसकी ताकीद होगी। व अहलका, और अपने अहल को यानी अपनी बीवी जो आपकी मोमिना बीवी थी और उनकी औलाद को भी आप सवार कर लीजिएगा। इल्ला मन सबका अलैहिल कौलु मिनहुम, सिवाय उनके जिन पर हलाकत का जो हुक्म है वो साबित और नाफिज हो चुका है, यानी वो आपकी दूसरी बीवी थी जिसका नाम वाइला था और उसका बेटा कनान, बखिलाफ साम हाम और याफिस के। ये साम हाम और याफिस ये पहली बीवी जो मोमिना थी उसमें से थे, और इन तीनों को और इन तीनों की बीवियों को कश्ती में सवार कर लिया गया था, जैसा कि सूरह हूद के अंदर मजकूर है, वमन आमना वमा आमना माहू इल्ला कलील। और एक कॉल ये भी किया गया है, कानू सित्तत रिजाल व निसाउहुम, ये छः लोग थे और साथ इनकी बीवियां थी, यानी छः मर्द थे और साथ इनकी बीवियां थी। और एक कॉल के मुताबिक ये भी कहा गया है कि इन तमाम की तादाद जो कश्ती में थे वो 78 लोग थे, और उनमें से आधे मर्द थे और आधी औरतें थीं। वला तुखातिबनी फिल्लदीना ज़लमू, और तुम मुझसे काफिरों की निजात के बारे में खिताब न करो, बात न करो। इन्नहुम मुग़रकून, बेशक वो गर्क किए जाएंगे। आइए तलबा किराम, तर्जमा के बाद बढ़ते हैं आज के दर्स की तशरीह व तौदीह की तरफ। यहाँ से रब तआला हज़रत नूह ने जो दुआ की थी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से अपनी कौम के लिए जब आप उनसे तंग आ चुके थे, उस दुआ का जिक्र किया जा रहा है। जब नूह ने हाथ उठा दिए, हज़रत नूह ने 950 साल तबलीगें सुनाई, अजियतें सहीं, प्यार दिया, गुस्सा लिया, रहमतें बाँटी, जहमतें समेटी, अहले कौम को इज्जत बख्शी, उनकी गुस्ताखी की हर बात इंतहा को पहुंच गई, तो फिर दुआ अर्ज की, मौला ये कौम हद से ज्यादा सरकश हो गई है, इसका क्या इलाज किया जाए। तब ऊहिया इला नूहिन अन्नहु लन युमिना मिन कौमिका इल्ला मन कद आमना, यानी अल्लाह ताला ने नूह अलैहि सलाम की तरफ वाही भेजी कि अब तुम्हारी कौम में से कोई ईमान नहीं लाएगा, बस जो पहले ईमान लाकर मोमिन बन गए हैं वही मोमिन रहेंगे। वो कुल अफराद उमरा गुरबा अहले खाना मर्द औरत मिलकर 92 बनते थे, और यही लोग ताहयात मोमिन और ताबे फरमान और इबादत गुजार रहेंगे। इस पैगाम इलाही को सुनने के बाद हजरत नूह बिल्कुल ही मायूस हो गए थे, और फिर आपने इसलिए ये दुआ फरमाई थी, रब्बी उनसुरनी बिमा कज़्ज़बून, मेरे रब मेरी मदद फरमा हम सब ईमान वालों को बचाकर और इन कुफ्र वालों को मिटाकर, इसी आजाब के जरिए जिसकी खबर तूने मुझे दी है, क्योंकि इन लोगों ने मेरी तबलीग को, मेरी रिसालत को और मुझे
बार बार जुटलाया है, ये हश्र को, कयामत को, हिसाबो आजाब को जुटलाते हैं। इन हुमका ने फरिश्तों के वजूद को भी नहीं माना, अल्लाह ताला की जात को तो माना मगर उसकी सिफत वहदहू ला शरीक को नहीं मानते। आबा के कहने से दीने बातिल को माना, नबीउल्लाह के कहने से दीने हक को नहीं माना। मौला, अब बात हद से बढ़ गई है, लिहाजा इनकी हलाकत ही मेरी मदद है और मेरी मदद जमीन की इसलाह है। कुफार का गलबा जमीन का फसाद है। इस मुकम्मल दुआए नूह के बाद इस दुआ को कबूल फरमाते हुए काला ताला मुजीबन दुआहू, रब ताला ने हजरत नूह की दुआ को कबूल फरमाते हुए हुक्मन इरशाद फरमाया, फाओहैना, पस वही भेजी हमने इलैही, नूह की तरफ, अनिस्नाइल फुल का, ये के नूह कश्ती को बनाइए हमारी निगरानी में, वहयीना अमरीना फैदा जा अमरुना बेहलाकीम वफारत तंदूर, और इस कश्ती को तुम्हारे हाथों से बनवाना भी हमारा काम है। ते हैं तुम बनाते और सीखते रहो, कश्ती तैयार करो। तारीख के एतबार से ये दुनिया की पहली कश्ती थी और अपनी बुलंदी नक्शे के एतबार से बहुत बड़ा ये जहाज था। इससे पहले चश्मे इंसानी ने ऐसी कोई कश्ती कभी नहीं देखी थी और ना ही ऐसा कोई जिक्र तारीख के अंदर मिलता है। जब आपने कश्ती बनानी शुरू की तो कुफार कौम हैरत से देखती और पूछते कि ये कैसा घर है और क्यों बनाया जा रहा है। जब हजरत नूह अलैहि सलाम बताते कि ये पानी पर तैरने वाला घर है, इसका नाम फुलक है यानी कश्ती है, तब कुफार हंसते और मजाक उड़ाते और लोगों से कहते, देखो हम कहते थे ना कि ये मजनू हो चुका है, अब गौर करो, देखो ये कैसी बातें कर रहा है, मजनुओं की ऐसी ही ये बातें करने लगा है। कश्ती बनाने का हुक्म दे दिया, फिर फरमाया, फाइजा जा अमरुना, तो जब हमारा हुक्म आए यानी अजली फैसला आजाब आ जाए। अमर के तीन माना जिक्र कर रहे हैं, अमर बमाने फैसला, अमर बमाने मामला, इन दोनों मानों में अमर की जमा उमूर है, और अमर बमाने हुक्म यानी कौल या फेल का मुतालबा, इस माना में अमर की जमा अवामिर है और इस अवामिर व अमर का मुकाबिल नहय व नवाही है। कानून शरीयत में अमर व हुक्म की 16 किस्में हैं, फर्ज, वाजिब, नफल, सुन्नत मौकदा, गैर मौकदा, मुस्तहब, दुआ, अर्ज, ताज्जुब, इस्तेहजा, इज्ज, जज्र, इस्तेहदार और इस्तरदा और इस्तरखा, इस्तेदाद। यहाँ अमरुना अमर बमाना अजाब है, यानी ए नूह जब हमारा अजाब आ जाए तो इसकी इब्तिदा इस तरह होगी, वफारत तंदूर, और तंदूर से पानी जोश मारता उबलता हुआ निकलना शुरू हो जाएगा। और ये हजरत नूह अलैहि सलातु वसलाम के लिए अलामत थी कि जब ऐसा हो जाए तो फिर करना क्या है, फसलुक फीहा अय उदखुल फिस्सफीना, फिर कश्ती में सवार हो जाना। काफिराने कौम हसबे मामूल अपनी सरकशी, कुफर, जुल्म, खेल तमाशों, खुशियों, मजाकों में मुबतला थे। उन्हें कोई होशो हवास नहीं था कि सुबह इशराक के वक्त, जबकि दुनिया वाले दुनियावी झमेलों, खरमस्तियों में और दीनों ईमान वाले इबादतों रियाजत में मशगूल थे, कि कूफे में एक बड़े घर में एक तंदूर गर्म था, रोटियां लग रही थी, एक औरत लगा रही थी, बहुत सी औरतें लगवा रही थी, उन्हीं औरतों में हजरत नूह की मोमिना बीवी हजरत दानिया भी थी, कि अचानक तंदूर के अंदर से आग बुझने की आवाजें आने लगी। औरतों ने झांक कर देखा तो तंदूर से पानी निहायत तेजी से उबलते निकलते देखा। सब हैरान हुई, किसी को पता नहीं था कि ये पानी क्यों और कैसा है, सिर्फ बीबी दानिया को नूह की जुबानी मालूम था कि अजाब इलाही इस तरह शुरू होगा। वो फौरन घर आई और नूह अलैहिस्सलाम को बताया। इधर 2 साल की मुद्दत में तैयार शुदा कश्ती 40 दिन से मुकम्मल बनी हुई खड़ी थी। तंदूर का ये पानी बढ़ता ही गया और हर तरफ फैलता गया। हजरत नूह ने अहले ईमान को जमा फरमाया और ऊपर की मंजिल पर जाने का हुक्म दिया। फिर तमाम जानवरों को नाम बनाम पुकार कर, पहले हलालो घरेलू जानवर, उनको दरमियानी मंजिल में पहुंचाया, फिर हराम जानवरों को पुकार कर कुदरत इलाही से सब हलालो हराम जानवरों को आपने कश्ती में जमा कर दिया। इस तरह फसलुक फीहा मिन कुल्ली
ज़ौजैनि स्नैनि व अहलका के हुक्म रब्बानी पर अमल फरमाया। ऊपर की मंजिल में कुल 92 इंसान थे, 45 मर्द और 45 औरतें, जो आपस में खावंद और बीवी थे, और दो खुद हजरते नूह अलैहि सलाम और उनकी बीवी हजरते दानिया। इनमें अहले बैत तीन आपके बेटे, तीन उनकी बीवियां, और दो आपकी बेटियां और दो उनके खावंद थे। ये 10 अफराद हुए। दो अफराद हजरते नूह माँ बीवी, कुल 12 अफराद। इनके अलावा 80 अफराद अहले ईमान थे। ये तंदूर जिससे पानी निकलने लगा था, ये बहुत बड़ा तंदूर था और पत्थर का बना हुआ था। हजरत आदम ने बनाया था, हजरत हव्वा इसमें रोटियां लगाया करती थी। बता रहे हैं कि हजरत नूह अलैहि सलाम अपने हाथ से पकड़ पकड़ कर जानवरों को कश्ती के अंदर सवार कर रहे थे। जिसके ऊपर दाहिना हाथ डालते थे वो नर होता था, और जिसके ऊपर बायां हाथ डालते थे वो मादा होती थी। तो इस तरह पकड़ पकड़ के हजरत नूह ने कश्ती के अंदर सबको सवार कर दिया। वा अहलका इल्ला मन सबका अलैहिल कौलु मिनहुम। अपनी बीवी जो मोमिना थी और उनकी औलाद को भी सवार कर लिया। इल्ला से आगे रब ताला ने इस्तिस्ना फरमा दिया। फरमाया, ए नूह, अपने इन रिश्तेदारों कुराबत वालों को कश्ती में कभी भी सवार न करना, जिनके कुफरे अबदी की वजह से उन पर हलाकत का मुबरम तकदीरी अजली फैसला हो चुका है। और वो कौन थे? वो आपकी बीवी वाइला थी और उसका बेटा कनान था। और आपके जो मोमिनीन बेटे थे, साम, हाम और याफिस और उनकी बीवियां, वो तो पहले ही आपकी मोमिना जौजा के साथ कश्ती में सवार हो चुके थे। और जैसा कि सूरह हूद के अंदर है, वमन आमना वमा आमना माहू इल्ला कलील। एक कौल के मुताबिक ये जो अफराद सवार हुए थे, ये 6 मर्द थे और उनकी 6 बीवियां थीं। और एक कौल के मुताबिक कश्ती में तमाम सवार होने वालों की तादाद 78 थी, उनमें से आधे मर्द थे और आधी औरतें थीं। वला तुखातिबनी फिल लजीना जालमू। ए नूह, इन बदबख्तों के बारे में मुझसे कोई सवालिया खिताब भी ना करना कभी भी, और इनकी निशानदेही और पहचान भी ना पूछना, क्योंकि फकत इनकी एक ही पहचान है, अल्लज़ीना ज़लमू। यही वो बदबख्त हैं जिन्होंने अहले ईमान पर दिल भर के जुल्म किया है, और आप अपने आप पर भी कुफरो शिर्क नाफरमानी गुस्ताखी का जुल्म कमाया है। अब इनके लिए एक ही फैसला है, इन्नहुम मुग़रकून, इन्हें गर्क कर दिया जाएगा, पानी में डबो दिया जाएगा। आइए तलबा किराम मुफस्सिरीन किराम इन आयत मुकद्दसा में कुछ अकवाल करते हैं। कौल रब्बी की किराअत में दो कौल जिक्र करते हैं। अक्सर की किराअत में या रब्बी के माना है, रब्बी ही किराअत सही है क्योंकि यही मकतूब है, और बाज़ कुर्रा ने लिखा कौल रब्बू। दरअसल या रब्बू है बिला इजाफत मुनादा मुफरद, ये किराअत शाजा है। बिमा कज़बून की बाजारा में दो कौल हैं। बाज़ ने कहा यह बात सबबिया है, माना है इस वजह से, और बाज़ ने कहा यह बात बदला की है, माना है इस बदले। फ़ाउहैना की फा में दो कौल हैं। अक्सर ने फरमाया ये फा सबबिया है और माना है कि बद्दुआए नूह की वजह से वहय की हमने, और यही कौल दुरुस्त है। और बाज़ ने कहा यह फा ताकीबिया है और माना है बद्दुआ के बाद वहय भेजी हमने। अनिसनाइल फुलका की तफसीर में तीन कौल हैं। अक्सर ने फरमाया कि अल्लाह ताला की बिला वास्ता तालीम से नूह ने मोजजा से कश्ती बना ली, और यही कौल दुरुस्त है। और बाज ने कहा हजरत नूह नज्जार थे, लकड़ी का काम जानते थे, इसलिए कश्ती बना ली। और बाज के नजदीक हजरत नूह को कश्ती बनाने में जिब्रील ने मदद की थी। फ़ाइज़ा जा के माना में दो कौल हैं। बाज ने कहा अमरे इलाही आने का माना है, यानी अजाब का करीब आना, और बाज ने कहा जा आकामाना अजाब की इब्तिदा होना। दोनों कौल दुरुस्त हैं। फसलुक फीहा के अंदर फरमाते हैं कि तंदूर का उबलना तुलुए फज्र के वक्त शुरू हुआ था, और बाज ने लिखा यह तंदूर बस्ती हिंद में था। इस वक्त हिंद एक छोटी सी बस्ती थी जो हजरत आदम के बेटे हिंद ने आबाद की थी, जैसे कि सिंध और मुल्तान में भी हजरत आदम के किसी पोते पर पोते के नाम थे और उन्होंने ही ये बस्तियां आबाद की थी। मिन कुल्लिन की किराअत में दो कौल हैं। अक्सर की किराअत में मिन कुल्लिन तनवीन के साथ है और बिला इजाफत मुफरद, और माना इसका यह है कि हर गिरोह से दो दो फर्द, एक नर और एक मादा,
और यही किराअत दुरुस्त है। और बाज ने कहा मिन कुल्ली बगैर तनवीन के मुदाफ है ज़ौजैन का, और माना है हर जानवर से दो दो। अहलका के आतफ में दो कौल हैं, बाज ने कुल को मुदाफ बनाया, वो कहते हैं अहलका मातूफ है इस नैन पर, और माना है कि हर जानवर दो आदद, और अपने सब आहले ईमान को सवाल कर लेना जिन्होंने कुल को बिला इजाफत तनवीन से पढ़ा है, उनके नज़दीक ये आतफ है जौजैन पर, और माना है हर गिरोह से दो जौजैन और अपने अहल। इल्ला मन के इस्तिस्ना में दो कौल हैं, अक्सर ने कहा यह इस्तिस्ना मुनकते है, और दूसरा कौल ये है कि उन्होंने कहा यह इस्तिस्ना मुत्तसिल है।